गुड इवनिंग एवरीवन। हाँ इज ऑडियो वीडियो क्लियर फॉर ऑल? ऑडियो वीडियो क्लियर है सबके लिए? क्लियर है। सो इन द लास्ट क्लास वी वर डिस्कसिंग अबाउट ब्रेक वाटर। लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर रहे थे ब्रेक वाटर के बारे में। सो टुडे इज द लास्ट सेशन ऑफ योर वाटर ट्रांसपोर्टेशन। इट मीन्स योर एंटायर ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग विल बी कम्प्लीटेड टुडे। आपकी पूरी ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग आज कम्प्लीट हो जाएगी। इसमें हाईवे मैंने कराया प्लस पे, एयरपोर्ट और टनलिंग हमने करी है स्पेशल क्लास में, यूट्यूब पे हमने कर रखी है रेलवे, देन हार्बर, डॉक्स एंड पोर्ट्स, ये हमने वाटर वाटर ट्रांसपोर्टेशन यूट्यूब पे कर रखा है। सो टुडे विल बी टॉकिंग अबाउट द डॉक्स। हमने हार्बर कर लिया है, हमने पोर्ट्स कर लिए, आज डॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। सो टुडे इज द लास्ट सेशन फॉर योर वाटर ट्रांसपोर्टेशन। स्टार्ट करने से पहले बेसिक अनाउंसमेंट्स हैं। फ्रॉम Jan 25 टू Jan 27 मीन्स लास्ट डे आज, एडिशनल 6 मंथ इज बिंग प्रोवाइडेड ऑन अ सब्सक्रिप्शन ऑफ 1 ईयर एंड अबव। मोर देन दिस एडिशनल 10% इज ऑल्सो बिंग ऑफर्ड बाई यूजिंग एनी ऑफ द educators code. Then from Jan 2 to Jan 30 mock test has been scheduled for gate 2022. So jo log bhi gate 2022 ke liye prepare kar rahe hain can give this mock test. Aakhri mock test hi bacha hua hai, Jan 30 ko hoga. Then your next combat is also on Jan 30. Aapka next combat bhi 30th January ko hai. It is a scholarship test series. Isme jo bhi scholarship milti hai usko aap use kar sakte hain subscription avail karne ke liye. That can be used to avail the subscription. If we talk about the new batches, civil ke batches ki baat kare, bilingual batch was being launched for gate 24 on 19th of Jan. The topic was building material and RCC. Then for gate 23, bilingual batch was being launched on 19th of Jan. The topic was building material and RCC. Then for gate 23 and 24, bilingual batch is being launched on 19th of Jan. The topic is engineering mathematics. Then I'm launching a new batch on 16th of Feb for theory of structures. And from 2nd of Feb, I'm launching a new course for solid and liquid waste management. ये आपके BPSC के लिए है, जो sanitary officer की post आई है for that. तो ये तो हमारे basic announcement हो गए. Next रही revision की बात. We are having a marathon session for environmental engineering on 31st of January. The timing will be 6 p.m. I'll try to cover the entire environmental engineering, जितना भी time लगता है, 5 घंटे, 6 घंटे, 7 घंटे, whatever time will be required, I'll cover the entire syllabus. जो भी relevant points है, उसको cover करने की कोशिश करेंगे, stipulated time में. So your marathon will be on 31st of Jan, from 6 p.m. Directly आप port scan करके भी join कर सकते हो. और बाकी subjects का भी schedule marathon के लिए मैंने यहाँ पे display कर दिया है. For बाकी, for rest of the subjects also, the schedule for the marathon is being displaced. तो ये तो हमारे हुए basic announcements. अब आते हैं हमारे main point of discussion के ऊपर. So now we'll enter into the main point of discussion. तो हमारा main point of discussion पहले page add कर दिया. So today we'll be talking about docs. आज हम बात करेंगे docs के बारे में. So today's class we'll be talking about the docs. So we are done with the harbors. We are done with the ports. Now we'll be talking about the docs. चलिए, so if we talk about the dock, so dock is an artificial enclosure for the reception of the ship. ये एक artificial enclosure होता है जो ship को receive करने के लिए बनाया जाता है. It can be either enclosed, ये enclosed भी हो सकता है, or it may be regulated with the help of the gates, or it may be open to the tides. तो ये enclosed भी हो सकता है, ये regulated by gate भी हो सकता है, or it may be open to the sea waves or tides, कुछ भी बोल सकते हो. डॉक्स को ब्रॉडली दो पार्ट में क्लासिफाई किया हुआ है. एक हमारे रिपेयर डॉक होते हैं जहाँ पे शिप्स की रिपेयरिंग मेंटेनेंस होती है, और दूसरा हमारा हार्बर डॉक होता है जहाँ पे पैसेंजर और कार्गो की लोडिंग अनलोडिंग की जाती है, वेयर द लोडिंग अनलोडिंग ऑफ द पैसेंजर और कार्गो इज बीइंग कैरिड आउट. तो अभी तक तो बस मैंने आपको जानकारी दी है व्हाट इज बीइंग टर्म्ड एज डॉक. तो पहले तो इन पॉइंट्स को मेंशन कर देते हैं. वी कैन मेंशन दीज पॉइंट्स. वी कैन से अ डॉक इज व्हाट? अ डॉक इज एन A dock is an artificial enclosure for the reception of ships. Next point of reference,
either enclosed, so it can be either enclosed or regulated by gates, or regulated by gates, or may be open to the tides, or may be open to the tides. ये ओपन हो सकता है टू दी टाइड्स ऑल्सो. नेक्स्ट, इसको हमने कैसीफाई क्लासीफाई कर रखा है. सो वी कैन से डॉग्स कैन बी क्लासीफाइड एज. सो डॉग्स कैन बी क्लासीफाइड एज. अब कैसे क्लासिफिकेशन है इसकी, दो पार्ट में क्लासीफाइड है ये. ए पहला पार्ट, इसको हम बोलते हैं हार्बर डॉग. हार्बर डॉग में ऑल्सो भी टर्म्ड एज वेट डॉग. हार्बर डॉग बोल दो, वेट डॉग बोल दो. और दूसरी क्लासिफिकेशन हमारी रिपेयर डॉग. दी नेक्स्ट ऑफ दी क्लासिफिकेशन इज टर्म्ड एज रिपेयर डॉग और ड्राई डॉग. सबकी पिक्चर्स हैं, मैं दिखा दूंगा मैं आपको. सो रिपेयर डॉग, और इसको ड्राई डॉग भी बोला जाता है. मे ऑल्सो भी टर्म्ड एज ड्राई डॉग. एक एक करके दोनों को उठाएंगे. आई विल डिस्कस वन बाय वन ऑल दी टाइप्स ऑफ डॉग्स विच आर अवेलेबल. पहले वाले को उठाया, तो पहली कैटेगराइजेशन, द फर्स्ट ऑफ द कैटेगराइजेशन इज हार्बर डॉग. हार्बर डॉग और वेट डॉग, द फर्स्ट ऑफ द कैटेगराइजेशन इज हार्बर डॉग और वेट डॉग. तो पहली कैटेगराइजेशन है. अब क्या होता है हार्बर डॉग वेट डॉग? एज ए नेम सजेस्ट, डॉग विच इज यूज फॉर बर्थिंग द वेसल. तो वो डॉग जिसको हम यूज करते हैं वेसल को रोकने के लिए, ताकि उसमें से पैसेंजर और कार्गो की लोडिंग अनलोडिंग की जा सके, इसको हम बोल देते हैं वेट डॉग. दिस इज टेक्निकली टर्म्ड एज वेट डॉग. अब वेट डॉग भी आगे और क्लासिफाइड होते हैं. वेट डॉग्स आर ऑल्सो फर्दर क्लासिफाइड, जैसे वेट डॉग्स इन टाइडल बेसिन, इट मीन्स दिस डॉग विल बी ओपन टू दी सी. नेक्स्ट, इनक्लोज वेट डॉग, इसका मतलब यहाँ पे हम क्या प्रोवाइड कर देंगे, होगा तो लोडिंग अनलोडिंग ऑफ पैसेंजर एंड कार्गो के लिए, पर यहाँ पे इसको लॉक गेट के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाता है. इसका मतलब जो मूवमेंट होती है शिप्स की, वो चैनलाइज हो जाती है. द मूवमेंट ऑफ द शिप्स इज बीइंग चैनलाइज्ड. इसका मतलब हार्बर डॉग भी आगे दो तरह के हो गए हमारे पास. हार्बर डॉग्स आर फर्दर ऑफ टू टाइप्स, एक हो जाएगा इनक्लोज, एक विल बी ओपन टू दी सी, जो हमने ऊपर मेंशन भी कर रखा है, विच वी मेंशनड ऑल्सो. क्लियर है चीज? रिपीट करना है इसमें से कुछ भी? एनी ऑफ यू वांट टू बी रेफर्ड फ्रॉम दिस फॉर एनीवन? सो वी कैन से दिस इज द डॉग, दिस इज द डॉग विच इज यूज्ड फॉर, दिस इज द डॉग विच इज यूज फॉर बर्थिंग ऑफ द शिप्स. शिप्स बोल दो, वेसल बोल दो, एक ही बात है. इट इज वन एंड द सेम थिंग. विच इज यूज फॉर द बर्थिंग ऑफ द शिप्स सो एज टू फैसिलिटेट, सो एज टू फैसिलिटेट लोडिंग, सो एज टू फैसिलिटेट लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ, सो एज टू फैसिलिटेट लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ पैसेंजर एंड कार्गो. तो उसका काम होता है लोडिंग अनलोडिंग करना पैसेंजर और कार्गो की. इसको आगे आगे दो पार्ट में और क्लासिफाई कर रखा है. क्लासिफिकेशन से पहले मैं आपको हार्बर डॉग या वेट डॉग दिखा रहा हूँ. ये पिक्चर है हमारे पास हार्बर डॉग या वेट डॉग की. सो दिस इज बिंग टर्म्ड एज वेट डॉग. पर्पस क्या होता है इसका? पर्पस होता है फॉर बर्थिंग दी वेसल, दिख रहा है आपको, वेसल्स बर्थ है, लोडिंग अनलोडिंग होती है पैसेंजर की और कार्गो की. तो दिस इज बिंग टर्म्ड एज वेट डॉग, इसको हम वेट डॉग बोल देते हैं. तो ये एग्जाम्पल है हमारा वेट डॉग का. दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ वेट डॉग. तो ऊपर लिख देता हूं हार्बर और वेट डॉग. तो ये हार्बर डॉग है या वेट डॉग है? नोट कर लिया सबने? ठीक है,
Is everyone noted? चले आगे। हाँ शैल वी कंटिन्यू? हाँ चलो। सो नेक्स्ट ऑफ द पॉइंट ऑफ रेफरेंस प्रीवियस, नेक्स्ट पॉइंट ऑफ रेफरेंस, वेट डॉग्स आर, wet dogs are further classified as, so wet dogs are further classified as A, wet dogs in tidal basin, uski next classification hai, wet dog in tidal basin, tidal basin means open to the sea। अभी अगला पिक्चर दिखा दूंगा। सो वेट डॉग इन टाइडल बेसिन। अब क्या होता है, इफ द डॉग इज ओपन टू द सी प्रोटेक्टेड बाय द बैक वाटर, द बेसिन फॉर्म्ड विद इन इज टर्म्ड एज टाइडल बेसिन। तो इसको हम बोलते हैं इट इज द डॉग ओपन टू द सी, इट इज द डॉग ओपन टू द सी, the dock open to the sea and protected by an outlying breakwater, and protected by an outlying breakwater। इसको हम बोलते हैं wet dog in tidal basin। अभी इसकी पिक्चर दिखा दूंगा मैं आपको। इन दिस वेसल कैन come in and berth or leave at all times। इसमें जो वेसल है कभी भी आ सकता है, बर्थ कर सकता है और कभी भी लीव कर सकता है। नेक्स्ट, इट इज वेरी इकोनॉमिकल, बहुत ही इकोनॉमिकल है, कोई कॉस्टली अरेंजमेंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ये एडवांटेज है। इट इज वेरी इकोनॉमिकल, इट इज वेरी इकोनॉमिकल। नेक्स्ट, इफ द रेंज ऑफ टाइड इज मोर, अगर टाइड की रेंज ज्यादा हो तो दिक्कत है इसके अंदर, क्योंकि लोडिंग अनलोडिंग मुश्किल हो जाएगी। इफ द रेंज ऑफ टाइड इज मोर देन ऑपरेशंस ऑफ लैंडिंग अनलोडिंग, देन ऑपरेशंस ऑफ लोडिंग अनलोडिंग वुड बी डिफिकल्ट, लोडिंग एंड अनलोडिंग वुड बिकम डिफिकल्ट। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि कंट्रोल्ड नहीं है, ये ओपन टू द सी है, सो इट इज ओपन टू द सी। नेक्स्ट, द फ्लक्चुएशन ऑफ वाटर लेवल, द फ्लक्चुएशन ऑफ वाटर लेवल कॉजेज वेयर एंड टेयर ऑफ द शिप्स ऑल्सो, इससे वेयर एंड टेयर भी हो जाती है शिप्स की, कॉजेज वेयर एंड टेयर ऑफ शिप ऑल्सो, causes wear and tear of the ship also, इसमें wear and tear भी हो जाती है ship की। तो wet dock in tidal basin, this is the wet dock in tidal basin, so this is wet dock in tidal basin, so it is open to the sea, तो ये open है sea में, so this is termed as wet dock in tidal basin। क्लियर है पूरी कहानी? ये बाबूलाल म्यूजिक क्यों बचा रहा है?
हो गया, प्रीवियस स्लाइड। तो प्रीवियस स्लाइड वो कर लिया सबने। हाँ चले आगे। इस प्लेटफॉर्म को वाफ बोलते हैं। हाँ चले आगे। तो ये हमारा वेट डॉग है टाइडल बेसिन के अंदर। सो दिस इज द वेट डॉग इन टाइडल बेसिन। आगे बढ़े। शैल वी कंटिन्यू। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ऑफ दी वेट डॉग क्लासिफिकेशन इज नेक्स्ट इज इनक्लोज्ड वेट डॉग। नेक्स्ट इज इनक्लोज्ड वेट डॉग। तो पिछला वॉज ओपन टू दी सी, अब ये इनक्लोज्ड है। तो ये मैंने आपको प्लान दिखाया है, सी दिस पिक्चर। अब ये इनक्लोज्ड डॉग है, तो दिस इज द डॉग एरिया। तो ये डॉक एरिया है, पर ये गेटेड है। गेटेड है मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पे ओपन होता है और पर्टिकुलर टाइम पे क्लोज होता है। इसका मतलब डॉक के अंदर पानी का लेवल चेंज नहीं हो सकता। इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबल रहता है। इट कम्स आउट टू मोर स्टेबल, पर इसको बनाने में कॉस्ट लगेगी। मोर कॉस्ट विल बी इन्वॉल्व फॉर इट्स कंस्ट्रक्शन। सो वी कैन से इन इनक्लोज्ड वेट डॉक, इन एनक्लोज वेट डॉग, वॉटर लेवल मेंटेन, वॉटर लेवल इज मेंटेन्ड टू बी यूनिफॉर्म। वॉटर लेवल इज मेंटेन्ड टू बी यूनिफॉर्म, इज मेंटेन्ड टू बी यूनिफॉर्म। तो पानी का लेवल यूनिफॉर्म बना के रखते हैं इसके अंदर। खान सर पे फिर एफआईआर हो गया। कौन है भाई खान सर? सो वाटर लेवल इज मेंटेन टू बी सो इन इनक्लोज वेट डॉग वाटर लेवल इज मेंटेन टू बी यूनिफॉर्म। तो उसको यूनिफॉर्म बना के रखते हैं बाय प्रोवाइडिंग व्हाट? बाय प्रोवाइडिंग लॉक एंड गेट। बाय प्रोवाइडिंग लॉक एंड गेट सो दैट कार्गो हैंडलिंग, सो दैट कार्गो हैंडलिंग बिकम्स कन्वीनियंट। कार्गो हैंडलिंग बिकम्स कन्वीनियंट एंड इंक्रीजेस and increases the commercial activity, and increases the commercial activity, and increases the commercial activities, और commercial activities increase हो जाए।
दिस इज टर्म्ड एज इनक्लोज वेट डॉक. अच्छा, इसका एडवांटेज क्या है? वेयर एंड टेयर कम होगी. सो हेयर वेयर एंड टेयर ऑफ द शिप इज लेस. हेयर वेयर एंड टेयर ऑफ द शिप इज लेस. शिप्स इज लेस, तो वेयर एंड टेयर कम होता है. पर इट इज मोर कॉस्टली, बट इट इज मोर कॉस्टली देन, बट इट इज मोर कॉस्टली. ये ज्यादा कॉस्टली होता है, बट इट इज मोर कॉस्टली, बट इट इज मोर कॉस्टली देन प्रीवियस वन. पिछले वाले से ज्यादा कॉस्टली है. मोर कॉस्टली देन प्रीवियस वन. ये पिछले वाले से ज्यादा कॉस्टली है. तो डॉग्स आर ऑफ टू टाइप, हार्बर डॉग दैट इज वेट डॉग एंड ड्राई डॉग. हार्बर डॉग फर्दर ऑफ टू टाइप, वेट डॉग ओपन टू द टाइडल बेसिन एंड इनक्लोज वेट डॉग. ये इनक्लोज वेट डॉग है हमारी. और भी पिक्चर होंगी इसकी. सी दिस इज इनक्लोज वेट डॉग. ये हमारा इनक्लोज वेट डॉग है. क्रॉस वेरीफाई कर लो. नोट कर लिया सबने? हैज एवरीवन नोटेड? चलो आगे बढ़ते हैं. अब हम बात करते हैं. Now I'll be talking about shapes of the dock and basin. ये जा तो लास्ट में बता दूंगा, पहले दूसरे तरह का डॉक डिस्कस कर लेते हैं. कंट्रोल जेड हो जाता है? नहीं होता कंट्रोल जेड. मरीन रेलवे हो गया. चलो सारे मेंशन करा देता हूं एक बार. पिक्चर में आपको एक साथ दिखा दूंगा. आई विल मेंशन ऑल द डॉग्स साइमल्टेनियसली, फिर पिक्चर शो कर दूंगा आपको मैं लास्ट में. नेक्स्ट इज रिपेयर डॉग. नेक्स्ट ऑफ द डॉग टू बी एनालाइज इज रिपेयर डॉग. पिछला वाला था हमारा हार्बर डॉग. नेक्स्ट इज रिपेयर डॉग. इसको ड्राई डॉग भी बोला जाता है. नाम में लिखा हुआ है रिपेयर डॉग. इसका काम है जगह प्रोवाइड करना वेसल्स के रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए. तो इसको बोल सकते हैं दीज आर दी डॉग्स. सो दीज आर दी डॉग्स which are used, these are the dogs which are used for repair of vessels. ये वो dogs हैं जो हम use करते हैं repairs of vessels के लिए. ठीक है. Next, these are further classified as. So these are further classified as. इनको आगे और classify कर रखा है. So these are further classified as. तो इनकी classification और है आगे. So they can also be classified further. So these are further classified as. अब कैसे classified है? So we can say एक तो dry dog है. So first one,
वन इज ग्रेविंग ड्राई डॉक. सो ग्रेविंग ड्राई डॉक, अब क्या मतलब है ग्रेविंग ड्राई डॉक का? नाम में लिखा होगा ग्रेविंग ड्राई डॉक. तो पहली चीज, यहाँ पे आपको तो पानी नहीं मिलेगा. ये हम यूज करते हैं शिप के मेंटेनेंस और रिपेयर के लिए. इसका मेन प्रिंसिपल क्या है? इसका मेन प्रिंसिपल ये है कि वेसल को इसमें एडमिट करो. एक चैम्बर होता है, इसमें वेसल को एडमिट कर देते हैं, बंद कर देते हैं चैम्बर को और सारे पानी को पंप आउट करते हैं. द इंटायर वाटर इज बीइंग पंप्ड आउट. इसके अंदर ही प्रेजेंट होती है वेसल. क्योंकि वेसल इसमें प्रेजेंट होती है, चुपचाप खड़ी रहती है, वो ग्रेव की तरह दिखती है. इसका नाम क्या रख दिया? ग्रेविंग ड्राई डॉक. सो सिंस इट अपेयर्स लाइक अ ग्रेव, तो वेसल अभी दिखा दूंगा आपको, आगे पड़ा हुआ है देख लो. तो सिंस इट अपेयर्स लाइक अ ग्रेव, इट इज टेक्निकली टर्म्ड एज व्हाट? ग्रेविंग ड्राई डॉक. इसलिए इसको ग्रेविंग ड्राई डॉक बोल देते हैं. क्लियर चीज? इसके मेन कंपोनेंट कौन से होते हैं? फ्लोर होती है, वॉल होती है और एंट्रेंस होती है. सो दिस इज द मेन कंपोनेंट ऑफ द ग्रेविंग ड्राई डॉक. इसमें अगर फोर्सेस की बात करोगे, देर आर सेवरल फोर्सेज विच आर एक्टिंग ऑन दिस. तो उसकी डिजाइनिंग एक अलग ही कहानी है. देर आर सेवरल फोर्सेज विच आर एक्टिंग ऑन दिस ग्रेविंग ड्राई डॉक. तो वो एक सेपरेट कहानी है, मैं नाम सबके बता दूंगा. तो पहला क्या है इसका पॉइंट? मेन प्रिंसिपल. सो वी कैन से मेन प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेटिंग अ ड्राई डॉक. सो मेन प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेटिंग अ ड्राई डॉक इज व्हाट? वेसल को एंटर करो. सो मेन प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेटिंग अ ड्राई डॉक इज टू एडमिट अ वेसल, इज टू एडमिट द वेसल इन टू द चैम्बर. एडमिट द वेसल इन टू द चैम्बर, क्लोज द गेट, क्लोज द गेट एंड पंपिंग आउट ऑफ वॉटर, एंड पंपिंग आउट ऑफ द वॉटर. नेक्स्ट, दिस स्टैंड स्टिल लाइक अ ग्रेव. सो दिस स्टैंड स्टिल लाइक अ ग्रेव, हैंस इज टर्म्ड एज ग्रेविंग डॉग. हैंस इज टर्म्ड एज ग्रेविंग ड्राई डॉग. इसीलिए इसको ग्रेविंग ड्राई डॉग बोला जाता है. नेक्स्ट, इसके मेन कंपोनेंट कौन से हैं? द मेन कंपोनेंट ऑफ दिस डॉक आर, मेन कंपोनेंट ऑफ दिस डॉक आर फ्लोर, वॉल. तो इसकी फ्लोर्स, इसके वॉल और फाइनली क्या है? इसकी एंट्रेंस, एंड एंट्रेंस. तो ये हमारा ड्राई डॉक है, ग्रेविंग ड्राई डॉक. उसकी पिक्चर है आपके सामने. तो एक चैम्बर के फॉर्म में होता है, इसमें हमने वेसल को एंटर कराया, सारे दरवाजे बंद कर देंगे और पानी को पंप आउट कर देंगे, वाटर विल बी पंप्ड आउट. अगर हम बात करें कौन कौन से फोर्स लगेंगे इसके ऊपर, इफ यू टॉक अबाउट द डिफरेंट फोर्सेस, एक तो वेट ऑफ द शिप, शिप का वेट लगेगा इसके ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर. दूसरा, जब ये पानी से भरा हुआ होगा तो पानी का वेट लगेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर. जो फ्लोर है, इस पे पानी का अपवर्ड प्रेशर लग रहा होगा, अपलिफ्ट लग रही होगी, तो अपलिफ्ट लग रही होगी. इसकी वॉल्स जो है दोनों तरफ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर और अर्थ के प्रेशर को रजिस्ट कर रही होंगी. क्लियर है चीज? नेक्स्ट, जो वेव्स टकरा रही होंगी इसकी, वो भी प्रेशर जनरेट करेंगे, तो इम्पोज लोड होगा वेव्स का. सो दीज आर द डिफरेंट फोर्सेज एक्टिंग ऑन दिस. इतने सारे फोर्स एक्ट कर रहे होते हैं इसके ऊपर. Previous, so we can say this dock is being subjected to several forces. This dock is being subjected to several forces. As कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं? A, weight of ship. Next, वेट ऑफ वॉटर, पानी का वेट. सो वेट ऑफ वॉटर ऑन द फ्लोर, पानी का वेट लगेगा फ्लोर के ऊपर. सो वेट ऑफ वॉटर ऑन द फ्लोर, सो वेट ऑफ वॉटर ऑन द फ्लोर. नेक्स्ट, अपवर्ड प्रेशर ऑन द फ्लोर, अपवर्ड प्रेशर फ्लोर के ऊपर. देन अर्थ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर,
अर्थ एंड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ऑन वॉल्स. नेक्स्ट इंपैक्ट लोड ड्यू टू वेट्स. तो इंपैक्ट लोड लग सकता है, सो इंपैक्ट लोड ड्यू टू वेट्स. तो ये सारे फोर्सेस लग रहे होते हैं. तो पहला ड्राई डॉक आ गया, इट इज द फर्स्ट ड्राई डॉक. द सेकंड ऑफ द ड्राई डॉक, दूसरा वाला इंटरेस्टिंग भी है. दिस इज द सेकंड ड्राई डॉक. सो दूसरा जो ड्राई डॉक है हमारे पास, इसको बोलते हैं मरीन रेलवे. सो दिस इज टर्म्ड एज मरीन रेलवे ड्राई डॉक, मरीन रेलवे ड्राई डॉक और स्लिपवे. तो या तो इसको बोला जाता है मरीन रेलवे ड्राई डॉक या स्लिपवे. इसमें दिख रहा है रेल पानी के अंदर जा रही है, तो इसी रेल के थ्रू शिप को बाहर निकाला जाता है, और जब शिप की रिपेयरिंग मेंटेनेंस हो जाती है इसी रेल के थ्रू उसको पानी में भेजा जाता है. तो उसको मरीन रेलवे ड्राई डॉक बोला जाता है या स्लिपवे बोला जाता है. और भी पिक्चर्स हैं इसकी, यू कैन सी दिस इज मरीन रेलवे ड्राई डॉक. दिख रही है रेल आपको? सो दिस रेल कैन बी सीन. इसको मैं जूम करके दिखा देता हूँ जिनको नहीं दिख रहा है, आई कैन जूम इट ऑफ. सो इट कैन बी सीन, रेल्स लगी हुई है. दीज आर दी रेल्स विच कैन बी सीन. ये रेल्स लगी हुई है इसके अंदर. और भी पिक्चर है इसकी, सो दिस कैन बी सीन. ये रेल लगी हुई है. सो दिस इज मरीन रेलवे ड्राई डॉक. तो तीन पिक्चर है हमारे पास मरीन रेलवे ड्राई डॉक की. थ्री पिक्चर्स ऑफ द मरीन रेलवे ड्राई डॉक आर देयर. तो ड्राई डॉक यूज करते हैं हम मेंटेनेंस के लिए, मेंटेनेंस रिपेयर ऑफ द शिप्स के लिए. क्लियर है पूरी कहानी? चले आगे. चलो इसको नोट कर लेते हैं. पिक्चर्स तो दिखा दी. सो वी कैन से स्लिपवेज आर यूज्ड फॉर बिल्डिंग एंड रिपेयर ऑफ शिप्स. Next, it consists of inclined path. इसमें inclined path है, दिखा दिया डिटेल में आपको. Inclined path of timber or stone upon which a series of rails are fixed. And they run up from a sufficient depth of the water to the required height above the high water level. तो ये आ गया हमारा मरीन रेलवे ड्राई डॉक. नेक्स्ट ऑफ द ड्राई डॉक, अगला जो ड्राई डॉक है हमारे पास, ये तीसरा ड्राई डॉक है. सो थर्ड ऑफ द ड्राई डॉक इज टर्म्ड एज लिफ्ट ड्राई डॉक. फिर से नाम से समझ में आ रहा है, अगेन कैन बी अंडरस्टूड फ्रॉम द नेम लिफ्ट ड्राई डॉक. क्या होता है लिफ्ट ड्राई डॉक में? इसमें प्लेटफॉर्म्स होते हैं. इट इज लोवर्ड इनटू द रेज फ्रॉम द वाटर. इसको लोवर करते हैं पानी के अंदर,
शिप को लोड करते हैं और उसको पानी से बाहर निकाल देते हैं। जो राइजिंग और लोवरिंग होती है ये हाइड्रोलिक पावर देके अचीव की जाती है। तो ये आपके सामने है लिफ्ट ड्राई डॉक, और भी पिक्चर्स है, सी लिफ्ट ड्राई डॉक। इसको पानी में लोवर किया, शिप इसके अंदर आके लोड करी, इसको पानी से बाहर निकाल लिया। अब जो भी आपको ऑपरेशन मेंटेनेंस करनी है वो कर लो उसकी। नाउ द ऑपरेशन मेंटेनेंस कैन बी कैरिड आउट, तो उसको लिफ्ट ड्राई डॉक बोला जाता है। सो वी कैन से दीज आर द प्लेटफॉर्म्स, दीज आर प्लेटफॉर्म्स लोवर्ड इंटू दी लोवर्ड इंटू and raised from the water and raised from the water with hydraulic power. तो ये हाइड्रोलिक पावर की मदद से इसको लिफ्ट करते हैं, इसको ड्रॉप कराते हैं, तो इसको लिफ्ट ड्राई डॉक बोला जाता है। तो पहला ऑप्शन क्या था हमारा, ग्रेविंग डॉक, दूसरा था मरीन रेलवे, तीसरा है हमारे पास लिफ्ट ड्राई डॉक। इसकी एक और पिक्चर भी है, यू कैन सी वन मोर पिक्चर। कोई सा पॉइंट रिपीट करना उसमें से, चले आगे। Shall we continue? चलो देखो, नेक्स्ट ऑफ द ड्राई डॉक अवेलेबल, जो अगला ऑप्शन है हमारे पास, इसको हम बोलते हैं फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक। सो नेक्स्ट ऑफ द ऑप्शन अवेलेबल, जो ड्राई डॉक का ऑप्शन है, इट इज फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक। अब ये फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक क्या होता है, व्हाट इज फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक, अब इसको पहले समझते हैं, इसकी पिक्चर भी है। इसको कहीं पर भी पानी में ले जा सकते हो। अब इसको इस कैसे समझते हैं, अभी तक आप क्या कर रहे थे, अभी तक आप अपने व्हीकल को गराज में ला रहे थे रिपेयर कराने के लिए। जैसे गाड़ी खराब होती है आप गराज में लेके जाते हो रिपेयर कराने के लिए, स्कूटर खराब होता है, बाइक खराब होती है, उसको गराज में लेके जाते हैं। अब कई बार क्या होता है, गाड़ी आपकी ऐसी जगह खराब हो जाती है जहां पे गराज नहीं होता आसपास, फिर क्या करना पड़ता है, फिर गराज को गाड़ी के पास लाना पड़ता है। कहने का पड़ता है व्हीकल लेके आते हैं जो टो करके लेके जाता है गाड़ी को आपकी, तो ये वो टोइंग व्हीकल ही है हमारा। तो कहने का मतलब है, अगर आपकी शिप पानी के बीच में ही खराब हो गई तो उसको कैसे लेके जाऊंगा मैं, ये सारे जो डॉक्स है ये तो कहां पर है, शोर पे है। तो ये एक ऐसा डॉक होता है जो फ्लोट करके कहां चला जाता है, शिप के पास चला जाता है। तो इसके एडवांटेज है, तो ये फ्लोट करके जाएगा शिप के पास, इसको लोवर करेंगे, इसमें पानी भर देते हैं तो ये नीचे चला जाता है, इसके ऊपर शिप लोड हो जाती है, शिप लोड हो गई क्योंकि ये शिप के नीचे गया, फिर इसमें से पानी को बाहर निकालते हैं तो इसमें जो बायोसी फोर्स लगता है उस बायोसी फोर्स की वजह से शिप पानी के बाहर आ जाती है। इसको समझने के लिए एग्जाम्पल देख लो, तो ये हमारा फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक है। तो दिस इज फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक, तो इसको कहीं पर भी चला के ले जा सकते हो, ले जाएगा। इन वॉल्स के अंदर पानी को भरा तो ये पानी के अंदर चला जाता है बिकॉज ऑफ द वेट ऑफ द वाटर। इसके अंदर शिप जाती है, शिप इज टेकन इनसाइड दिस, फिर इसमें जो पानी भरा था उसको बाहर निकाल देते हैं तो ये हल्का हो जाता है, पानी का वेट कम हुआ, बॉयंसी फोर्स बढ़ जाता है, ये पानी के बाहर निकल जाता है। तो ये फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक है हमारा। एक और ऑप्शन है हमारे पास, सी दिस इज फ्लोटिंग टाइप ड्राई डॉक, तो उसको कहीं पर भी लेके जाया जा सकता है। तो उसकी एडवांटेज है इसकी मोबिलिटी, इट्स एडवांटेज इट्स मोबिलिटी। क्लियर है पूरी कहानी? शैल वी कंटिन्यू?
चलो अब इसको मेंशन कर देते हैं। इसमें हम बोल सकते हैं इट मे बी डिफाइंड एज, इट मे बी डिफाइंड एज फ्लोटिंग वेसल, इट मे बी डिफाइंड एज फ्लोटिंग वेसल विच कैन लिफ्ट अ शिप, विच कैन लिफ्ट अ शिप आउट ऑफ वॉटर, आउट ऑफ वॉटर, आउट ऑफ वॉटर एंड रिटेन इट अबव वॉटर, रिटेन इट अबव वॉटर बाय मीन्स ऑफ इट्स ओन बॉयंसी, बाय मीन्स ऑफ इट्स ओन बॉयंसी, बॉयंसी की वजह से उसको रिटेन कर लेता है। नेक्स्ट, टू रिसीव अ शिप, टू रिसीव अ शिप इट इज संक, इट इज संक इन टू दी वॉटर, इट इज संक इन टू दी वॉटर, इट इज संक इन टू दी वॉटर टू द रिक्वायर्ड डेप्थ, संक इन टू दी वॉटर टू द रिक्वायर्ड डेप्थ बाय ब्लास्टिंग, बाय ब्लास्टिंग इट्स इंटीरियर चैम्बर विद वॉटर, इंटीरियर चैम्बर विद वॉटर, इसके इंटीरियर चैम्बर में पानी भर देते हैं। नेक्स्ट, इसको रेज कराने के लिए टू रेज इट आउट ऑफ दी वॉटर, टू रेज इट आउट ऑफ दी वॉटर, टू रेज इट आउट ऑफ दी वॉटर दी शिप इज, द शिप इज अनब्लास्टेड बाय पंपिंग आउट वाटर, पानी को पंप आउट कर देते बाय पंपिंग आउट वाटर। ये सस्ता पड़ता है, इट इज चीप इन इनिशियल एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट, इनिशियल एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट। नेक्स्ट, इट हैज एडवांटेज ऑफ मोबिलिटी, इसके पास एडवांटेज है मोबिलिटी का, कहीं पर भी लेके जा सकते हो। नेक्स्ट, इट इज लेस ड्यूरेबल एंड हैज लेस लाइफ, कम ड्यूरेबल है और लाइफ भी कम है, लेस ड्यूरेबल एंड हैज लेस लाइफ। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, इट्स मेंटेनेंस कॉस्ट इज मोर, इट्स मेंटेनेंस कॉस्ट इज मोर, इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट ज्यादा है। तो ये हमारे आखिरी तरह का डायड्रॉक है। तो ये एक फ्लोटिंग टाइप था, इससे पहले हमारा कौन सा लिफ्ट टाइप है, इससे पहले हमारा हार्बर रेलवे है, और इससे पहले हमारा ग्रेविंग है, सो ग्रेविंग डॉक। तो ये चार तरह के वेट डॉक है हमारे, दीज आर दी फोर टाइप्स ऑफ वेट डॉक, और पीछे दो तरह के हमारे ड्राई डॉक थे, अर्लियर वॉज टू टाइप्स ऑफ ड्राई डॉक। नोट कर लो उसको, सारे पॉइंट्स को, यू कैन नोट ऑल दी पॉइंट्स।
बेटा पुराना हो गया, भाई नए नए लाया करो ना, क्या पुराने बासी सड़े हुए जोक लेके आओगे फिर एक्सपेक्ट करोगे उसको बोल के हंसे सारे लोग। नई चीज लाया करो। नोट कर लिया सबने? हाँ लास्ट लाइन, लास्ट लाइन लिखिए कि मेंटेनेंस कॉस्ट ज्यादा है, इट्स मेंटेनेंस कॉस्ट इज मोर। चलिए लास्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन। नाउ द लास्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन इज हमारे डॉग्स की शेप कौन कौन सी होती है। सो नाउ वी टॉकिंग अबाउट द शेप ऑफ द डॉग्स। अच्छा एक और पिक्चर भी थी मेरे पास स्पोर्टिंग डॉग की। देर वॉज वन मोर पिक्चर, ये ज्यादा क्लियर है। दिस पिक्चर इज मोर क्लियर, ये मेरे को ध्यान ही नहीं था। यू कैन सी वन मोर पिक्चर ऑफ द फ्लोटिंग डॉग। चलिए हो गया, नेक्स्ट पेज ऐड करते हैं। सो नेक्स्ट ऑफ द पॉइंट ऑफ रेफरेंस इज शेप ऑफ डॉग्स एंड बेसिन। शेप ऑफ डॉग्स एंड बेसिन, अब हम बात करेंगे बेसिन और डॉग्स के शेप्स की। अब खूब तरह के शेप्स होते हैं, सो वी कैन से डॉग्स एंड बेसिन्स आर ऑफ फॉलोइंग शेप। अब इसकी मेरे पास कोई पिक्चर नहीं है, ये मेरे को बना के दिखाने पड़ेंगे आपको। आई हैव टू ड्रॉ इट एंड एक्सप्लेन इट, क्योंकि मिले ही नहीं मुझे ये। सो फर्स्ट इज रेक्टेंगुलर शेप, तो कोशिश करूंगा यहीं पे सारे बन जाए। सो फर्स्ट ऑफ द शेप अवेलेबल इज टर्म्ड एज रेक्टेंगुलर बेस, रेक्टेंगुलर शेप है। सो रेक्टेंगुलर शेप ऑफ द डॉग्स। सो दिस इज द बेसिन, ये बेसिन है और ये पियर, दीज आर द पियर्स। तो शेप कैसी है? रेक्टेंगुलर है, तो ये पहला ऑप्शन अवेलेबल है हमारे पास। दिस इज द फर्स्ट ऑप्शन अवेलेबल, सो फर्स्ट ऑफ द ऑप्शन अवेलेबल। दिस इज ब्रेक वाटर, ये ब्रेक वाटर है। सो दिस इज ब्रेक वाटर, तो पहला ऑप्शन जो अवेलेबल है हमारे पास और द शेप ऑफ डॉक एंड बेसिन इज रेक्टेंगुलर। लैग चल रहा है मेरा वीडियो तो। द नेक्स्ट ऑफ द शेप अवेलेबल इज डायमंड शेप। The next of the shape available is diamond shape. तो पहली है rectangular shape, दूसरी है diamond shape. So next of the shape available is diamond shape. This is termed as diamond shape. No leg. तो ये basin है। दिस इज द बेसिन और ये एंट्रेंस है हमारी।
दिस इज द एंट्रेंस। तो ये दो थ्री शेप अवेलेबल है, पहली शेप रेक्टेंगुलर है, दूसरी शेप डायमंड शेप है। नोट करो इसे, फिर तीसरी शेप बताता हूँ, खत्म कहानी। नोट कर लिया सबने? ठीक है। लास्ट ऑफ द शेप, लास्ट ऑफ द शेप अवेलेबल इज इंक्लाइंड पियर टाइप। नेक्स्ट पेज सी इज इंक्लाइंड पियर टाइप। तो रेक्टेंगुलर थी, डायमंड थी, नेक्स्ट इज इंक्लाइंड पियर टाइप। तो दीज आर दी पियर्स, एंड दीज आर दी बेसिन्स। तो ये बेसिन्स है हमारी। सो दिस कंप्लीट्स योर एंटायर डॉक, इट मींस दिस कंप्लीट्स योर एंटायर ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग। So we're done with all the aspects of your water transportation. चलिए, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू ऑल। ग्रेविन डॉक वाली स्लाइड ओपन करनी है, अरे प्रीवियस जाना है। ग्रेविन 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 मेरा ग्रेविन डॉक। टॉस की क्लास प्लस पर या स्पेशल पर होगी? ये देखो, मैं अपनी तरफ से कोई चीज इनकम्प्लीट नहीं छोड़ता। अगर आपको इनकम्प्लीट लग रही है तो उसको दोबारा देखो। ये देखो, अभी अनाउंसमेंट करी थी मैंने, पढ़ो इसको एक बार पूरा।
करिए। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू ऑल।